हेलो गाइस वेलकम टू द ब्लॉग। सो गाइस आपण मैंने केमी अच्छा आशा कर सब भलर थे। तो माने मुझे जस्ट फ्लिपकार्ट ऑर्डर करी बोट रो गोटे एयरपोर्ट जोटा कि मो पाक आसी जाइए। यहाँ को आज आम अनबॉक्स करवा। तो चलते देखा यहाँ को। तो जार प्राइस थी 1000 टंका 999 थी। यहाँ आज फ्लिपकार्ट आसी जाइए मो पाक। यहाँ को चलते आज अनबॉक्स करवा। तो जमी देखिपे यहाँ मो हाथ में आसी जाइए बोट्र एयरपोर्टा। यहाँ को आज आम अनबॉक्स कर देखा। फ्लिपकार्ट रू यहाँ बहुत जागत आसी देखिए बहुत सारा प्लास्टर लगी। यहाँ आज आम अनबॉक्स कर बड़ बॉक्स भितर गोटे फास्ट अच्छी बिल देखिए। यहाँ हूँ बिल आ फाइनली आम आसी जाइए बोट्र एयरपोर्ट। एबे एटा को ओपन करवा। एटार भी बहुत सील अच्छी। एटा को ओपन करवा। एटा बाहर जाई ताहा परे फाइनली आम आसी जाइए बोट्र। यहाँ को ओपन करवा। कौन कौन अच्छे देखा। कि गोटे एक्सेसरीज आर चार्जिंग केबल अच्छी बोट्र एयरपोर्ट। यहाँ भी अनबॉक्स करवा टिके पर खोलिबा। माने बोट्र सेटा को यूज केमी करेंगे तार विषय सब किसी कागज सब जगह देती। माने बहुत देती कागज टारे माने बैग पूरा से बॉक्स पूरा कागज ही भरी केमी चलेबे कौन करेंगे सब ये देती। आउ वारंटी कार्ड भी देती देखिपे। यहाँ हूँ वारंटी कार्ड 1 ईयर रो दुईटा वारंटी कार्ड देती जोटा कि बहुत भल कथा। अब आम फाइनली यहाँ ओपन करवा। वाओ एयरपोर्ट देखिए। यहाँ आम देखुची आम कान लगे देखा के माने देखापी एमती टोटल एति आसी जाऊँ सामान देखिपे। एति टोटल आसी जाइए माने से बॉक्स भितर। एबे एटा को माने लगे देखिबा केमि दिसुची माने देखिया एमती दिसुची। वीडियो को ये एंड करूची।